भाई वो तो आ चुका है वीवो का Y74 है, जो कि काफ़ी बेहतरीन फ़ोन है, जिसमें 6.5 इंच का सुपर HD सुपर एमुलेट डिस्प्ले दिया है, जिसमें 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया है। कंपनी ने इसमें प्रोसेसर मीडियाटेक का डायमेंसिटी 810 दिया है, जो कि 5G का सपोर्ट करता है। कंपनी ने इसमें GPU Mali G57 दिया है, जिसके साथ गेमिंग एक्सपीरियंस काफ़ी होना है। स्टोरेज कंपनी ने इसमें 256 GB स्टोरेज का, जिसमें 8 GB रैम दिया है। डुअल कैमरा इसमें कंपनी ने सेटअप दिया है, जो कि 50 मेगापिक्सल 2 मेगापिक्सल का है। फ्रंट कैमरा कंपनी ने इसमें 8 मेगापिक्सल दिया है। बैटरी कंपनी ने इसमें 4000 mAh की बैटरी दिया है, जिसके साथ ही 44 वाट का फास्ट चार्जर दिया है। और फिंगरप्रिंट कंपनी जिसमें साइड माउंटेड दिया है। प्राइसिंग कंपनी इसकी 20,000 से ऊपर रख रही है। आपको फ़ोन कैसा लगा कमेंट करके बताएं। वीडियो पसंद लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय।